यूजिंग 2 fingers is always better for braking। अब नॉर्मल सिचुएशन में हम अपना हाथ थ्रॉटल पे ऐसे और ब्रेकिंग के टाइम में पूरे हाथ से लिवर को ऐसे प्रेस करते हैं, बट यही सेम टेक्निक इमरजेंसी के टाइम पे आपके लिए डेंजरस हो सकती है। 2 फिंगर ब्रेकिंग मेथड इमरजेंसी ब्रेकिंग सिचुएशन में काफी इंपॉर्टेंट है, जिसमें आप अपने इंडेक्स और मिडिल फिंगर को प्लेस करते हो ब्रेक पे वाइल राइडिंग। अब इस मेथड से आपकी ब्रेकिंग का रिएक्शन टाइम क्विक और ब्रेकिंग डिस्टेंस भी कम होगा। 2 फिंगर मेथड को ट्राई करने से पहले जान लो कि ये थोड़ा एडवांस राइडिंग मेथड है, बट विद टाइम आप इसे अडेप्ट कर लोगे। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट जरूर करना, बाकी फॉलो कर लो ऐसे ही मोटरसाइकिलिंग कंटेंट के लिए।